आपने ऐसी वॉइस कई बार सुनी होगी। इसे हिक्कप्स कहते हैं, मतलब हिचकी। क्या आपको पता है हिक्कप्स क्यों आती हैं? आपने किसी से सुना ही होगा कि कोई आपको याद कर रहा होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता। रीज़न है, हमारे लंग्स के नीचे मसल से बनी एक प्लेट होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। ये ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने का काम करता है। डायफ्राम के साथ वोकल कॉर्ड्स भी क्लोज और ओपन होते हैं। कई बार आप जल्दी जल्दी में खाना खाते हैं या ड्रिंक्स पीते हैं तो डायफ्राम ढंग से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स का काम नहीं कर पाते। उसके साथ साथ वोकल कॉर्ड भी ओपन और क्लोज का काम ढंग से नहीं कर पाते, जिस कारण हिचकी आना स्टार्ट हो जाती है।